this wonderful session wherein I interview Akshay Khilla. It's going to be a matter of pride, privilege, and pleasure to interview my bacha, whom I've seen him grow from the chocolatey boy to a very, very thorough business person, and more importantly, a family man, okay, who turns father very soon. That's Akshay Khilla going to be with us for the entire next 30, 35 minutes. For the benefit of the audience, can you share something about yourself? Just a little brief about yourself, please. Sure, sir. My name is Akshay Khilla, and I'm a chartered accountant by profession. And then I did my GFMB. So my journey started from year 2016. That was the year when I completed my chartered accountancy. My schooling is from Delhi itself. And before completing my chartered accountancy, I had a privilege of doing my articleship from Salarpuri & Partners. That's also in Delhi. And that is basically a Marwadi-based firm. And my dad and my Tauji had done their articleship also from there. So ek wo ghar ki pratha thi ki mera beta idhar se karega. Against my wishes, actually, because I wanted to go to Big Four. I wanted to have that MNC culture. And after that, I did my chartered accountancy. And then I started studying for CAT. Like any other chartered accountant student, ki pehle mere ko pata hi nahi tha ki GFMB naam ka koi course exist bhi karta hai kya. पर मन में एक हमेशा से इच्छा थी कि हाँ मेरे को बिजनेस में ही जाना है, बट नेवर न्यू कि ऐसा कोई कोर्स होता है या ऐसे कोई स्पेशलाइज्ड कोर्सेज होते हैं जिसके अंदर आप खाली धंधे के बारे में सीख सकते हो. सो कैट के लिए तैयारी करी. जस्ट अ वीक बिफोर माय कैट एग्जाम आई हैपन टू मीट समीर सर इन अ कॉन्फ्रेंस, एक्चुअली इन द पार्क होटल सीपी में. समीर सर को वो नहीं पता होगा, उसके अंदर अभी उनके जीएफएमबी 8 के भी बहुत सारे स्टूडेंट्स थे. सो तो उधर ऐसे ही मेरे को पता लगा, ब्रोशर वगैरह लिया, मैं घर पे आ गया. एंड वाइल ड्राइविंग बैक होम वो दिमाग में एक थॉट घूम रहा था कि यार ये ऐसा भी कोई कोर्स होता है, इसके बारे में स्टडी करते हैं. सो व्हेन आई गूगल्ड इट, देयर वर 3-4 इंस्टीट्यूशंस जो दिख रहे थे. सो ठीक है, वो एक थॉट था. पहले सोचा कि यार ठीक है एमबीए का एग्जाम दे लेते हैं, नवम्बर है, अच्छे से पढ़ लें, अपने कोई अच्छे आईएम वगैरह में देखेंगे, करेंगे. ठीक है, आई गेम है कैट एग्जाम. जैसे जैसे मेरा सेंटर, अब वो कुछ दिल्ली में मैंने सेंटर, उसके अंदर दो ऑप्शंस होते हैं, देयर आर टू ऑप्शंस. दैट फर्स्ट प्रेफरेंस में यू हैव टू गिव अ सिटी जिसके अंदर आप लोकली हैं, एंड सेकंड प्रेफरेंस में अगर आपको फर्स्ट में नहीं मिलता है तो आपको कहाँ जाना है. सो आई एंटर्ड जयपुर. सो माई सेंटर केम इन जयपुर. सो आई हैड टू गो ऑल द वे टू जयपुर टू गिव माई कैट एग्जाम. ठीक है, जैसे तैसे वो एग्जाम भी हो गया. बट देयर वॉज दिस थॉट, मैं पापा से बात करने लग गया कि पापा मेरे को ये कोर्स करना है और करना है. And then happened to be application form आता है, then राखी पाटवा मैम के साथ interview आता है, वो सब कुछ clear हो जाता है. And then CAT का आता है, तो CAT के अंदर अच्छे colleges मिल रहे थे, but वो पापा के साथ revolt था कि पापा आप CA के time पे, मैंने CA आपके लिए करी, MBA मेरे को अपने लिए करने दो. So that was something I ended up in GFMB. And then in 2018 I joined my family business formally. So that's a very nice lesson with a punchline actually. Okay, dad, CA aapke liye kiya, lekin MBA main khud ke liye karunga. Makes sense? Actually, what I'm going to do is, viewers, I'm going to keep sharing one or two synopsis, which are lessons from what Akshay is going to share. The reason is ki har bande ki life story mein se apne ko ek do aise cheez milti hai jo apne ko inspire karta hai ya message deta hai. हो सकता है कि जो बताने वाला है उसने उस इंटेंशन से नहीं बताया है, लेकिन सुनने वाले के लिए इंपॉर्टेंट है कि उस एंगल को, उस डायमेंशन को समझे. इसमें एक चीज बहुत इंटरेस्टिंग है. उसने क्या किया, उसने एक कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंटेशन सुना, जहां पे मैंने प्रेजेंटेशन दिया था, उसने वो प्रेजेंटेशन सुना, हाथ में ब्रोशर लेके जा रहा था. उसने इमीडिएट कंक्लूड नहीं किया, उसने केयरफुल डिसीशन लेने के लिए हर ऑप्शन को इवेल्युएट किया. उसने चेक किया गूगल पे जाके कि भाई ये ऑप्शंस पॉसिबल है कि नहीं है. Guys, this is a very interesting and an important lesson. Whenever you talk about decision making, are you giving enough weightage to your decision? Because this decision is your lifelong decision. Are you taking enough pains to go through the process of it? I can relate to one example. Khilla ki permission hoye ki main uska hi example dunga.
Sure, sir. At one point of time, I had to travel to Africa and I looked at a lot of options for getting my vaccination done, yellow fever ka vaccination. I could not make it happen. I had to call. I came to know ki Delhi mein open hota hai on that particular day, jis din Bombay mein band hota hai. I called him and he said ki sir 100% aa jaiye sir and this hospital to main jaani pehchani, we can make it, we can get it arranged. And in the shortest possible time when he could arrange it, I was so happy. Main usko bola ki beta ye kaise socha? To bolta sir aapke aane ke pehle maine ye research karke rakha tha ki is time pe aapka flight utrega to kaun sa available hoga, kaise hoega ye. Now this actually has now is nature. तो हर बंदा जब इवैल्यूएटिव स्पिरिट में काम करता है दैट बिकम्स योर नेचर एंड दैट एनहांसेस योर डिसीजन मेकिंग. ब्रिलियंट ब्रिलियंट किला सुपर्ब फैंटास्टिक वेरी नाइस एंड वेरी इंप्रेस्ड. सो व्यूअर्स व्हाट्स गोइंग टू हैपन इज आई एम गोइंग टू कीप शेयरिंग दिस टाइप ऑफ इनसाइट्स कंटिन्यूअसली एज एंड व्हेन वी कीप गोइंग विद अक्षय किला द फाइनेंस गाय. ओके एंड आई विल टेल यू व्हाई आई एम यूजिंग दिस slogans like the finance guy, because later he's going to get into such quiz where he's going to identify, okay, this quiz or that quiz, this person, that person. Anyways, that's going to be a puzzle for him. Actually, we go to the next question. The next question says that, what was the inspiration to join your family business? I mean, let's put it very clearly. You're a chartered accountant. And am I audible? Yes, sir. Okay. So you're a chartered accountant. Obviously, it's a good degree which can get placement in corporates or in a lot of other companies. What is the reason you joined your family business? Please. Sir, so I would like to give this credit to my dad and my bade papa. So yeah. Unki, it was a thought jo jab main tha, when I was in my teenage, main us time pe wo thought le hi nahi sakta tha. So after I completed my IPCC, जो intermediate होता है in chartered accountancy, so मेरे साथ जो incidents हुए, I would like to throw some light on that कि आज 12th clear होते ही family से ये आता था कि यार 12th में अच्छे number लेके आ जाओ, आपको college जाने को मिलेगा या अच्छा college मिल जाएगा. So that was the energy booster कि यार 12th में अच्छे marks लेके आने हैं. 12th में after scoring 96% अच्छा college मिल रहा था, तब क्या हुआ यूनिवर्सिटी में आ गया था सेमेस्टर सिस्टम एंड जो ओपन स्कूल था उसमें आ गया था एनुअल सिस्टम. तो पहले थॉट प्रोसेस ये था एक साल कॉलेज करूंगा उसके बाद में सीए में आऊंगा. सो वो हो गया तो मैं कॉलेज भी नहीं कर पाया. आई हैड टू ड्रॉप इन अबाउट अ मंथ. सो आई डिड माय बीकॉम फ्रॉम ओपन. तो फिर आईपीसीसी की तैयारियां शुरू हो गई. सो फैमिली से ये आता था कि बेटा आईपीसीसी के अंदर अच्छे से पढ़ ले, अगर दोनों के दोनों ग्रुप एक साथ क्लियर हो जाएंगे और अच्छे मार्क्स आ जाएंगे ना तो एमएनसी के अंदर बिग फोर में चला जाएगा फॉर आर्टिकलशिप. तो उसके अंदर बहुत अच्छे से लग के तैयारी करी एंड बाय द ग्रेस ऑफ गॉड दोनों के दोनों ग्रुप एक साथ क्लियर हो गए. तब बात आई बिग फोर में अप्लाई करने की. सो यूजुअली क्या है ऑफिस के अंदर बड़े पापा का कैबिन इधर है, पापा का कैबिन दूसरी बिल्डिंग में है. सो पापा को मना लिया. पापा बोलते हैं ठीक है तो एक बार बड़े पापा से बात कर ले. And क्या by the time you reach that building ना वो intercom आपसे पहले पहुंच जाता है. तो वो मारवाड़ी में एक फोन चला गया कि भाई जी जिम्मी ने थोड़ो तो मैं समझा दी हूँ, वो थारे करने आ रहे हो थे समझा दो फिर मैं आऊँ. तो मैं जैसे ही उस वाले कैबिन के अंदर गया तो मेरे को पहले तो चाय वाय पिलाई गई, आराम से बिठाया गया. इतनी देर में पापा की एंट्री आती है. सो आई एम हैविंग माई बड़े पापा एंड पापा इन फ्रंट ऑफ मी. एंड सी बेटा जहाँ से हमने आर्टिकल शुरू करी है ना, हमारी तो इच्छा उधर से तेरी करने की है, बाकी जो तेरी इच्छा करे वो कर ले. सो जब आपके डैड ये लाइन बोल देते हैं सो यू कांट ओवरराइड दैट लाइन कि यार इतने मन से बोल रहे तो आपको वो इच्छा भी माननी पड़ेगी कि हाँ यार डैड बोल रहे. सो उस टाइम वो चीज समझ नहीं आई, बट आज जब मैं व्हेन आई हैव डन विद एवरीथिंग वो चीज आज मेरे को समझ आ रही कि उनका क्या थॉट प्रोसेस था उस टाइम मेरे को भेजने का. सो उन्होंने एक छोटी सी चीज बोली थी कि बेटा एमएनसी के अंदर भीड़ चाल है, आज उसके अंदर 2000 बच्चे होंगे, तू 2000 के अंदर एक प्रोसेस का एक जो जैकमा भी बोलते हैं कि आज एक प्रोसेस का आप एक नट बोल्ट बन के रह जाओगे. वी वांट कि आप ऐसी कंपनी के अंदर जाओ जहां पे आप एक होलिस्टिक अप्रोच से होलिस्टिक व्यू ले पाओ पूरी पूरी कंपनी की फंक्शनिंग का. आज हमारा पर्पज ये नहीं है कि हम अपने बच्चे को खाली बैलेंस शीट फाइनलाइज करवा रहे हैं या मेरे को खाली सीए वाला काम करवाना. वी वांट यू टू बी बिजनेसमैन, वी वांट यू टू गेट इनटू बिजनेस, वी वांट यू टू बी लीडर्स.
सो आज आपको वो तैयारी अभी से करनी पड़ेगी एंड देयर इज नो अदर फर्म नो अदर वे जिसके अंदर आपको वो नॉलेज मिल पाए. सो दोस थ्री इयर्स इन माय आर्टिकलशिप अंडर माय बॉस कमल गुप्ता अंकल जो आज भी मेरे मेंटर हैं दैट चेंज्ड माय लाइफ. वो जो प्रिंसिपल्स मेरे को उधर से मिले या जो एनालिसिस मेरे को मारवाड़ी फर्म्स का करने में मिलता था. वी डिड फाइनेंशियल्स फॉर किर्लोस्कर जित मेहरा इंसंस बड़े बड़े बिजनेस ग्रुप्स. सो आज उनके डाउनफॉल से मेरे को खुद पता लगता था कि यार आज सामने वाले ने ये गलती करी है मेरे को ये गलती जब मैं धंधे में आऊंगा तब नहीं करनी. सो आई वुड लाइक टू टेल कि दोज आर द बिल्डिंग ब्लॉक्स जो हेल्प करते हैं आपको. फिर वो एक सीड अंदर आ गया था कि यार मेरे को जाना है फैमिली बिजनेस में आज बिजनेस ही करना है एंड यू हैव टू ग्रो योर बिजनेस फर्दर. सो दैट वॉज द इंजेक्शन या फिर वो एक पॉइंट था इंजेक्शन पॉइंट जो सर That drove me towards the family business. Killa, जो तेरा ट्रिगर था ना, I think it's a good thing that maybe you could not exactly identify or pinpoint. That's okay. That's true for a lot of people of your age. So don't mind about it. But मैंने पकड़ लिया है, and that's my message to your wonderful listeners, guys. Listeners, please understand this very clearly. When Akshay mentioned a point that by the time he reached his Tauji's cabin. The call had already gone from his father ki Akshay is coming, talk to him. When he reached and when he started talking to them, to unhone unko bola ki bhai humne ye firm se articleship ki hai, we also intend that you also do it from there. Well, actually, that was not the intention. The intention was something else. And let me explain and let me help you understand. The intention was do your articleship from a firm or from an organization which can make you or learn you holistic approach. वो बोला ना इसने नट बोल्ट रह जाओगे. मतलब आप एक कंपनी का ऑडिट करोगे तो पूरी जिंदगी एक कंपनी का ही करते रहोगे, पूरा आर्टिकलशिप उसमें निकल जाएगा. छोटी कंपनी होएगी, थोड़ी जानी पहचानी होएगी, तो आपको टैक्स में एक्सपोजर मिलेगा, आपको अकाउंटिंग में मिलेगा, आपको ऑडिट में मिलेगा, आपको फॉरेक्स में मिलेगा, आपको फेमा में मिलेगा, आपको स्टेट्यूटरी ऑडिट में मिलेगा, आपको कभी कभार फॉरेंसिक ऑडिट में चांस मिल गया, आपको स्टॉक को मालूम, कितने सारे एक्सपोजर मिलने वाले थे एंड मोर इम्पोर्टेंटली एक फर्म चलाने का अनुभव भी मिलता है. दैट इज द रीजन वाई हिज अंकल एंड हिज फादर सजेस्टेड टू गो एंड ज्वाइन अ smaller sized firm as compared to a larger sized firm. Wo smaller nahi hogi, wo big hi hai, lekin as comparison to that. Guys, a family managed business is actually the right place for learning management. Baki koi bhi institution, koi bhi company, koi bhi organization mein aap management nahi, aap working sikhte ho. यहाँ पे आप मैनेजमेंट सीखते हो. किला सुपर पॉइंट, फैंटास्टिक, गॉड ब्लेस यू बेटा, वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस. और एक्चुअली तुमने एक हिडन मस्त बात भी बताई जो शायद आज के यंगर जनरेशन के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है. पापा ने बोल दिया, ताऊजी ने बोल दिया, तो ओवरराइड क्यों करना चाहिए. इट्स अ वेरी वेरी नोबल एंड अ वेरी गुड थॉट, वेरी नोबल एंड अ वेरी गुड थॉट. यदि कोई बोल रहा है तो यार एटलीस्ट हमसे तो उसने ज्यादा दिवाली देखी है, ज्यादा फटाकड़ा फोड़ा है, तो फिर यार करने दो ने भाई, उनको डिसीजन लेने दो ना. दे आर नॉट गोइंग टू बी आर एनिमीज, दे आर नॉट आवर एनिमीज. तो ठीक ही है, फैंटास्टिक, ब्रिलियंट पॉइंट बेटा, सुपर, गॉड ब्लेस यू. गाइस, दैट गेट्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन टू अक्षय. अक्षय, नाउ वी कम टू द कोर ऑफ दिस सेशन. अक्षय, क्या होता है कि मेनी पीपल थिंक, आई डोंट नो वेदर द थॉट इज राइट और नॉट, बट थिंक कि बिकॉज यू हैव अ फैमिली बिजनेस, एजुकेशन इतना खास जरूरी नहीं है. अब तुम तो सीए ही हो एंड सीए बंदा अपनी सीए की प्रैक्टिस यू ही ज्वाइन कर सकता है. सो व्हाई डिड यू फील द अर्ज और द नीड टू हैव ए जीएफएमबी टाइप ऑफ एन एजुकेशन इन योर लाइफ? मतलब क्या तुमको ऐसी नीड या नेसेसिटी लगी इसके बारे में? प्लीज थ्रो सम लाइट ऑन दिस. ओके सर, इसके लिए आई हैव अ कोट, सो मैं उसको थोड़ा इम्प्रोवाइज करना चाहूंगा. जब व्हेन वी यूज्ड टू स्टडी सीए के अंदर, सो अ लॉट ऑफ ऑथर्स यूज्ड टू यूज दिस लाइन ऑन देयर बुक, कि वो लाइन थी बाय रतन टाटा जी दैट आई हायर एमबीएस टू रन माय बिजनेस बट आई हायर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स टू टीच देम हाउ टू रन दैट बिजनेस. एंड आई वुड लाइक टू ऐड दैट जीएफएमबी विल हेल्प यू मैनेज दैट बिजनेस वेल, control that business well,
and expand that business to the right opportunity and jitna uska asliyat mein kaida banta hai. So GFMB has worked for me like that. And aur koi course mere ko ye cheez nahi de pata. Jo seed mere dad aur bade papa ne mere andar dal diya tha, wo business, by getting me into a Marwadi Salarpur ya articleship wala firm. Uske baad जब आप देखते हैं तो आज नॉर्मल एमबीए के अंदर सबके सब सैलरी पैकेजेस के पीछे भाग रहे होंगे. आज वो माइंडसेट का बहुत फर्क पड़ता है जब आप एक ग्रुप के अंदर है. सो दैट वाज समथिंग आई रियलाइज जब मैंने जीएफएमबी के एलुमनाई से बात करी बिफोर ज्वाइनिंग द बैच. सबने मेरे को ये बोला कि यार तेरे को वो चीज मिलेगी, आज एक लाइक माइंडेड पीपल रहेंगे. सो द बिगेस्ट थिंग ऑफ ज्वाइनिंग जीएफएमबी इज कि कोई भी हम पैकेज के पीछे नहीं भाग रहे. We want to grow our business. We want to manage our business well. We want to control it better. And usko ek next level pe leke jana. Sabka mindset wahi rehta hai. Aaj bhi main agar main kisi bhi apne GFMB ke friend se baat karta hun, we talk on these terms only. Aaj koi bhi hum, ek to hum logon mein competition ki bhavna waisi, matlab there is healthy competition. But aaj ye nahi hai ki hum kisi ko backstab karein because to get into a particular job ya fir a particular placement wala thing. So that is one thing. जो एक GFMB एक द एजुकेशन द प्रोफेसर्स दैट वी हैव. सो आज व्हेन आई वेंट थ्रू द लिस्ट ऑफ प्रोफेसर्स आई थॉट कि यार आज इधर वाले कॉलेज के अंदर आज चार प्रोफेसर्स हैं बट आपका एक पॉइंट है वो डाउन रह जाएगा. आई वुड लाइक टू गिव दिस क्रेडिट टू यू एंड परिमल सर कि आज बाय द ग्रेस ऑफ गॉड हमारे हर एक टीचर इज टॉप नॉच. आज नेगोसिएशंस हो गए, परिमल सर इज गुड इन एवरीथिंग, मुराडियन सर हो गए जिनके लिए ऑपरेशंस के अंदर जमना लाल बाजार में बच्चे ऐसे मरते हैं पढ़ने के लिए. सो जितने भी प्रोफेसर्स हैं मैंने सबके पहले यूट्यूब वीडियोस देखी कि आज प्रोफेसर्स है कौन. सो मुराडियन सर के लिए इतने ज्यादा एप्रिसिएशन था जमना लाल बजाज में एंड वो मेरे को और कहीं नहीं मिल सकता था. या तो आप कैट के अंदर एकदम अच्छे हो, यू आर गेटिंग 99% तब आपका बनता है कि यार ठीक है आपको जमना लाल बजाज मिल जाएगा. बट उधर भी क्या आप खाली मुराडियन सर से पढ़ पाओगे ना यार, और टीचर्स कहाँ से लेके आओ. सो GFMB गेव मी दैट प्लेटफॉर्म जहाँ पे मेरे को इंडस्ट्री बेस्ट टीचर्स मिल रहे हैं, दैट टू एक लाइफ टाइम सपोर्ट के साथ, जो और किसी इंडस्ट्री और किसी कॉलेज में मेरे को नहीं मिल सकता था. बेटा एक वर्ड को चेंज करता हूँ, लाइफ टाइम सपोर्ट की बात नहीं है, इट इज लाइफ टाइम रिलेशनशिप. नो सपोर्ट बेटा, रिलेशनशिप. एंड आई वॉज नॉट सपोज टू इंटरवीन इन योर आंसर, पर तूने सपोर्ट बोला. सपोर्ट नहीं बेटा, संबंध है, एंड संबंध जिंदगी भर का है, जिंदगी भर का. कंटिन्यू. तो मतलब आई रिमेम्बर माय स्टार्टिंग डेज जब हम दुबई गए थे सर, मतलब आई हैड टीयर्स इन माय आईज कि आज जब मैं पहली बारी वी वर गोइंग फॉर इंडस्ट्रियल विजिट्स, तो आई हैड अ डाउट. आप फर्स्ट रो में बैठते थे, आई केम टू यू एंड आई जस्ट डिस्कस्ड. So, उसके बाद आते ही मैंने डैड को फोन करा कि पापा मेरे को और किसी कॉलेज में ये नहीं मिल सकता था. आज मैंने सर से बात करके एटलीस्ट आई स्पोक माय हार्ट आउट. सो एंड वी वांट समवन जिससे हम बात कर पाए एंड वो हमें सही तरीके से गाइड कर पाए. कभी कभार हम अपने पेरेंट्स की बात को भी ये सोचते कि यार उनका कुछ होगा, इतनी सीरियसली नहीं लेते. पर प्रोफेसर्स के लिए सो आई वॉज रियली थैंकफुल एंड जो GFMB में मिला वो और कहीं नहीं मिल सकता था मेरे को. आई कुडंट हैव दैट relationship, that bonding with any other one. Great. Guys, two lessons apne killa ne bataye hain, and let me help you understand the depth of the lesson. Number one, for him, education is not limited to only books. So he has seen the video of the professors before he chose ki mere ko in professors kya padhna hai. Iska matlab ki isne apna research barobar kiya hai. And second, उसने ये प्रोग्राम को शायद इसलिए चुना क्योंकि उसने अलुमनाई से बात की है. तो अलुमनाई में यही बताया होगा कि देयर इज ए लाइफ लॉन्ग रिलेशनशिप, मतलब इट्स ए नेवर एंडिंग रिलेशनशिप. फर्स्ट बैच का लड़का भी आज हमारे साथ उतना ही बात करके एंजॉय करता है जितना करंट बैच का स्टूडेंट है. एंड आई थिंक दैट्स द बिगेस्ट व्हाट यू कैन से. मैं एज ए प्रोफेसर बोल सकता हूँ कि आज ये बच्चे जब हमारे पास आते हैं तो मैं ये कहता हूं कि ये हमारा वेल्थ है एंड दे आर दी वंस जो हमको अभी भी याद करते हैं. वरना एक टाइम पे हम लोग तो पुराने हो जाएंगे, यही जवान रहेंगे, यही आज के रहेंगे, लेकिन दे डू रिमेम्बर एंड दे डू कीप टॉकिंग टू अस. गुड, फैंटास्टिक किला. दैट टेक्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड दैट इज, हैज एजुकेशन
and especially the GFMB program helped you to create some sort of a better family bond? या उसके कारण कोई drift बना या ऐसा कुछ हुआ कि bond better हुआ? How has it helped you? So earlier, like in 2018 itself, I joined my business. So I was lost at that time. उस time पे because after doing CA आपके पास theoretical knowledge तो इतना ज़्यादा है, but practically you are zero. आज आर्टिकलशिप में आपके पास सीए वाला माइंडसेट तो आ जाता है, बट व्हाट अबाउट बिजनेस? सो आई वाज लॉस्ट. एंड आज जीएफएमबी में वी हैड दोस वर्कशीट्स. आप हर एक कॉन्टैक्ट के बाद में यूज टू गिव अस होमवर्क सर, जो हमें अपने मेंटर एंड अपने डैड अपनी फैमिली के साथ बैठना होता था. एंड दैट वॉज अ जनरल, बट हमें कोई ना कोई बिजनेस का एक प्रोसेस उठाना होता था उसके अंदर. सो दैट रियली हेल्प मी टू अंडरस्टैंड द बिजनेस वेल. आज उस बहाने क्या होता था सर, ऐसे बैठने में बहुत ज्यादा रिलक्टेंस होती थी कि यार आज मैं किससे जाके सीखूं कोई चीज, मेरे को अगर सीखनी है, बिकॉज आज सबके सब एक बिजनेस तो ऑनगोइंग है ना, तो आज मैं किससे जाके सीखूं, किससे जाके. वो एक जो पेपर होता था सर, वो मेरे को बहाना दे देता था किसी भी डिपार्टमेंट में घुसने का. तो मैं वो पेपर लेके आज डैड के पास भी जाऊंगा, ऐसे लेके जाऊंगा तो काम के बीच में कुछ नहीं देते थे. आज आप बोलते थे कि पापा मेरा होमवर्क है और मेरे को जाना है, आप प्लीज मेरे को बता दो, या फिर मेरे को आज ही रिपोर्ट करना है, आज ही मेरे को उसमें एंटर करना है, नहीं तो मेरे को स्कोरिंग नहीं मिलेगी और नेक्स्ट टाइम पे आपके पास ही लेटर आएगा. तो डैड भी बताते थे दो चीजें. तो दैट वाज समथिंग ब्लैकमेल. सो दैट रियली हेल्प मी अंडरस्टैंड द बिजनेस वेल, दैट हेल्प मी ब्रेक दोज बैरियर्स. वो आइस ब्रेकिंग की तरीके से मेरे लिए बहुत ज्यादा काम करते थे. Yes, it also helped us in family bonding. कि आज एक आपका principle था कि आज family के जितने भी लोग business में involved हैं, उनको lunch या फिर एक meal साथ में खाना चाहिए. Yes. And we are continuing that today also, sir. आज भी हम, so वो बहुत सारी misunderstandings जो होती हैं, वो आती हैं. When you're working, क्योंकि आज बहुत सारी तलवारें एक साथ रह रही हैं. So, वो मिसअंडरस्टैंडिंग आएगी. सबका एक लेवल ऑफ इंटेलेक्ट है, कोई किसी से कम नहीं है, तो वो मिसअंडरस्टैंडिंग्स आती हैं, मन मुटाव आते हैं, एंड दैट साथ में बैठना यूज टू क्लियर अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो जीएफएमबी हैज यस हेल्प्ड अस बॉन्ड आवर बिजनेस वेल. इट हैज हेल्प्ड अस ग्रो आवर बिजनेस वेल, बिकॉज जब तक वो बॉन्ड नहीं होएगा सर, तब तक मैंने अपनी आर्टिकलशिप में बहुत सारी मारवाड़ी कंपनीज को डूबते हुए देखा. छोटा सा एक मिसअंडरस्टैंडिंग यूज टू टेक 1,000 crore का बिजनेस इन टू मंथ्स. सो आज वो छोटी छोटी चीजों को कैसे मिटाना है, कैसे मैनेज करना है, जीएफएमबी यस टॉट मी अ लॉट. वंडरफुल वंडरफुल. आई थिंक तूने एक बहुत मस्त चीज बताई, विच आई थिंक वंस अगेन इट्स अ वेरी गुड लेसन. गाइज, ही यूज द वर्ड अ शीट ऑफ पेपर इज गिवन एट द एंड ऑफ द कॉन्टैक्ट. एक्चुअली व्हाट ही वांट्स टू से इज द वर्कशीट विच इज द असाइनमेंट. एंड असाइनमेंट कंपल्सरी आपको आपके मेंटर या कभी कभार आपके फैमिली मेंबर के साथ मिलके करना होता है. सो ऑब्वियसली इज गॉट टू एल्डर ब्रदर्स, उसके ताऊजी हैं एंड उसके पप्पा हैं. इतने लोग तो उनके घर में हैं हु आर इन बिजनेस एंड ही गेट्स द असाइनमेंट डन विद देम. It's not you are going to get it done with them, but unke saath mil ke aapko karna hota. That's a very very nice point, Killa. And sincere appreciation ki uske karan tumhara ice breaking ho gaya. It's a very nice thing. That gets me to one more question. Okay, ye maine abhi immediately soch liya kyunki tumhare answer se. As I understand ki tumhare saath do elder brothers hain. Both of them are elder to you, number one. Number two, they both are your cousins. मतलब तुम्हारे ताऊजी के बेटे हैं. And one of them is still a CA plus MBA, and one of them is done MBA also from a reputable institution. Okay. So how do you manage to divide the work so that as a group हम grow करें and एक दूसरे का रास्ता भी ना काटे and we still keep progressing? How have you managed to divide the work? Can you just throw light on something on that, please? So our dad and bade papa are like gurus for us. So aaj unhone bol diya, pehli to wo patthar ki lakeer hai. Secondly, it's like ki aaj ek portfolio koi sambhal raha hai, we are supporting each other. But aaj agar koi supervision ki cheez hai, to like bhaiya is managing something, I'm managing something, Ashish bhaiya is managing something. So aaj agar hame us department ke andar kuch karna hai, so first we'll talk to bhaiya and then we'll talk to the subordinate. So this is a clear chain of command ki aaj hum directly baat nahi karte hue, we work through that so that he also knows ki aaj kya ho raha hai is department mein
And it's like ki aaj aap alag alag departments ek tarike se sambhal rahe so that you can grow those departments simultaneously. Correct. Aaj agar hum ek hi department mein tino ke tino lag jayenge, wo ek khichdi ban jayegi. So it's always better ya to product line aap le lijiye ya fir kuch le lijiye and then dad and bade papa are at the top. So aaj agar unhone koi order de diya ya unhone bol diya, then we have to implement. Else we discuss with each other and then we implement those things. Super. So in other words, आपने ऐसे vertical silos बना दिए हैं कि एक silo मेरा है, एक silo तुम्हारा है, तो एक silo किसी और भैये का है, and then they are going to, in case you want to communicate there, you have to go through that process. I think it makes sense. क्योंकि multi-pronged attack होने लगेगा, तो सामने वाला व्यक्ति वो सुन भी नहीं पाएगा, समझ भी नहीं पाएगा, and maybe the employee might become too smart to play the divide and rule game between you two, ताकि वो owner में fight हो जाए और वो बंदा अपना काम निकाल ले. Could be a possibility. Could be a possibility. Okay. Akshay, that takes me to one, perhaps the last question. And this is actually my one of my standard last questions. And that is, what would be your message to a student who is probably aspiring to join the GFMB program or who is probably in a dilemma to join the family business itself? What would be your message to such a youngster? I would like to say that in case you want to go into business, any kind, be it family business or you want to be an entrepreneur yourself, GFMB se badhiya koi cheez nahi ho sakti hai. That is, I can vouch for that. And secondly, do you want to join your family business? So usse badi strength koi nahi hogi, because your dad is there to support you. Plus, aap kisi aur ke liye kaam kyun karna chahte ho? I would like to say that if you are so smart, grow your business yourself. Na, aaj khud ka brand banao. Aaj, why do you want to work for someone else? Wo wali cheez hai. So GFMB join karna nahi karna, I would like to say ki aaj do your homework, because in case you want to go into entrepreneurship or family business, I didn't find any other better option in that. I tried a lot of courses. Maine unke jo dusre courses ke pass out hai, unse bhi baat kara. So, उसके अंदर कहीं पे इंटरनेशनल अप्रोच ज्यादा आ रहा था, कुछ आ रहा था. फर्स्ट वी हैव टू ग्रो आवर बिजनेस इन इंडिया. आज पहले आप डोमेस्टिक मार्केट को कैप्चर कर लोगे तभी तो आप बाहर जाओ. एंड वो डोमेस्टिक मार्केट के लिए दिस कोर्स इज द बेस्ट कोर्स. सो एंड किला, इफ यू वुड लाइक टू गिव अ मैसेज टू द एल्डर्स ऑफ दैट स्टूडेंट या एस्पायरेंट, उसके पिताजी या उसके दादाजी को तुमको कुछ मैसेज देना है, तो व्हाट वुड बी दैट मैसेज? आई वुड लाइक टू सी सर कि आज आपको अगर माहौल देखना है और देखना है, आज जब हम बिजनेस की बात करते हैं, वील हैव टू फर्स्ट सी कि प्रोफेसर्स कौन से हैं. सो आज आप जब जीएफएमबी का एक ब्रोशर उठा के देखेंगे, द टीचर्स आर आइदर गुजरातीज, मारवाड़ीज, जैनीज. सो आज धंधा सीखने के लिए इससे बढ़िया कोई चीज होनी नहीं है. आज अगर आपको धंधा सीखना, आप कहाँ जाएंगे? आप या तो मारवाड़ी के पास जाएंगे, गुजराती के पास जाएंगे, या जैनी के पास जाएंगे. इधर तीनों चीजें मिलनी है. एंड सेकेंडली, इट्स अ होमली एनवायरमेंट. आज जैसी मेंटरशिप समित सर करते हैं, परिमल सर करते हैं, राजीव सर करते हैं. सो आई रिमेम्बर दोस डेज, जब भी राजीव सर की क्लास होती थी, आई यूज्ड टू रीच कॉलेज बाय 7 एंड उनके साथ बातें करता था मैं. 9 बजे हमारा सेशन स्टार्ट होना होता था, मैं 7 बजे उनके पास होता था. सो वो बहुत सारे थॉट प्रोसेसेस, बहुत सारे रोड ब्लॉक्स होते हैं जो क्लियर करने बहुत जरूरी होते हैं इस एज के अंदर. एंड वो और किसी कॉलेज में नहीं होता. अगर प्रोफेसर आता है, पढ़ा के चला जाता है, आई हैव सीन दोस थिंग्स. तो आज वो चीजें इधर नहीं है. आज इधर क्लास के बाद भी समय सर इज ऑलवेज अवेलेबल. आई रिमेम्बर दोस डेज, जब बाहर बारिश हो रही होती थी, समय सर हमारे साथ 8:30-9 बजे तक बैठे रहते थे. एंड हमेशा सराउंडेड विद किड्स, अंडरस्टैंडिंग देयर प्रॉब्लम, सॉल्विंग देयर प्रॉब्लम. तो वो सब चीजें आपको इधर ही मिल सकती हैं. वो जो होमली एनवायरनमेंट है, वो और किसी कॉलेज में आई डोंट थिंक ही मिल सकती है. सो दिस इज द ओनली मैसेज कि अगर आपके बच्चों को वो इंस्टिंक्ट्स देने हैं, वो संस्कार देने हैं, सो नो कोर्स बेटर देन दिस. That was wonderful, Killa. That was absolutely wonderful. Very nicely and very candidly explained and put it. Okay. For all the viewers, now we're going to have fun. बहुत सीरियस बात हो गई. In fact, that's not our nature, right, Killa? अपना इतना तो कोई नेचर ऐसा नहीं है कि इतना हम जिंदगी में सीरियस होते हैं. हम तो बहुत मजाक के लोग हैं गाइस, क्योंकि धंधा एंजॉय करने की चीज होती है. वो ऐसा बन के बैठेंगे तो धंधा नहीं होता है. तो अभी किला, गेट रेडी
फास्टेस्ट वो क्या बोलते हैं रैपिड फायर क्वेश्चन, रैपिड फायर क्वेश्चन. तो भी रैपिड फायर क्वेश्चन विद अक्षय किल्ला एंड इट्स गोइंग टू बी सो यू विल गेट नॉट लेस देन टू नॉट नॉट मोर देन टू और थ्री सेकंड्स. यू गॉट टू बी फास्ट. ठीक है, मिक्स होएगा, मिक्स स्टूडेंट टीचर मिक्स, स्टूडेंट टीचर मिक्स. ओके, शैल वी गोइंग? श्योर. ऑलराइट, ब्रिंग इट ऑन. The prof who makes finance as simple as calling everyone beta. Anil Menon, sir. Brilliant. The lawyer from your batch. Samrat Thakkar. The prof who helps you to know your moat. Talreja, sir. Okay. Ethan Muchala could have been better also, because wo moat second mein aata hai. That's okay. That's fine. The sole girl fighter from your batch. Lavanya. Lavanya Kemka. Very good. Very good. Very good. The prof who makes economics easy to understand. Nimish Rathod, sir. The prof who makes finance a singing sensation. Talreja, sir. Very good. The atta from your batch. Shubham Gupta. Very good. That was brilliant. The dry food from your batch. Shubham Shah. Saurabh Shah. Saurabh Shah. Superb. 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 Fantastic. That was wonderful. Candid. Very nice. Guys, it was the interaction with Akshay Killa. A very, very candid conversation. I enjoyed every minute of it. I'm sure guys enjoyed it. It was wonderful, Killa. Thank you very much for being there. Thank you, sir. I sincerely appreciate the time that you devoted for this. And God bless you to do better and better and better every single day, every single minute. Okay, my blessings and our good wishes are always with you. Anytime you're stuck, tumko malum hai, you can very easily reach us. Okay, so that was Akshay Killa. Thank you, Killa. Thank you very much. Thank you, sir. Give Thank my you, sir. Wonderful. Give my regards to Vinod ji and to the entire family. Okay. Thank you. God bless you, beta. God bless you. Thank you, sir.